A very good morning students. Today we are going to learn a new poem The Brave Little Kite written by Catherine Pyle. Now before starting the poem first we will read the warm up exercise that is given. Have you ever flown a kite? Kya aapne kabhi kite fly kari hai? Is it difficult to fly one? Kya patang mushkil hota hai? Work in pairs. Talk about how you first flew काइट और वॉ सम काइट आप सभी को अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है जब आपने पहली बार पतंग उड़ाई थी जब आपने पहली बार काइट फ्लाई की थी या अगर आपने काइट फ्लाई नहीं करी है तो जब आपने किसी और को काइट फ्लाई करते हुए देखा आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है नाउ वी विल स्टार्ट विदयम आई नेवर कैन डू इट द लिटिल काइट सेड एज ही लुक्ड एट द अदर्स हाई ओवर हिज हेड आई नो I should fall if I tried to fly. Try, said the big kite. Only try, or I fear you will never learn at all. But the little kite said, I am afraid I will fall. मैं कभी नहीं कर सकता लिटिल काइट ने कहा जब उसने अपने से ऊपर आसमान में बाकी पतंगों को उड़ता हुआ देखा मुझे पता है मैं गिर जाऊंगा अगर मैंने उड़ने की कोशिश की तब बिग काइट ने लिटिल काइट से कहा कोशिश करो सिर्फ़ कोशिश करो ट्राई ओनली ट्राई मगर तब लिटिल काइट ने क्या कहा उसने कहा कि मैं गिर जाऊंगा मुझे डर लग रहा है बिग काइट ने बहुत समझाया लिटिल काइट को कि तुम्हें उड़ना चाहिए तुम अगर उड़ने की कोशिश करोगी ट्राई करोगी तभी तुम सीखोगे वरना तुम सीख नहीं पाओगे कभी भी उड़ना मगर लिटिल काइट ने कहा कि आई एम अफ्रेड आई विल फॉल मुझे डर लग रहा है मैं गिर जाऊंगा द बिग काइट नोडेड बड़े काइट ने जो बिग काइट था उसने नॉट किया मतलब अपना सर ऐसे करके हिलाया खुद ऐसे करके उसने अपने सर को मूव किया ऊपर नीचे आ वेल गुड बाय आई एम ऑफ एंड ही रोज टूवर्ड्स द ट्रांसक्विल स्काई और उसने क्या कहा उसने लिटिल काइट को गुड बाय कहा और वो ऊपर आसमान की तरफ उड़ गया ऊपर चला गया ट्रानक्ल स्काई का मतलब होता है काम एंड पीसफुल स्काई जो आसमान होता है वो बहुत ही शांत है और जो बिग काइट है वो ऊपर चला गया आसमान में देन द लिटल paper पेपर at एट द साइट एंड ट्रिम्बलिंग shook himself फ्री फॉर फ्लाइट और वो जो लिटिल काइट है वो बेचारा बहुत डर रहा है स्टियर कर रहा है कांप रहा है ट्रिम्बलिंग ही शुभ हिमसेल्फ़ फ्री फॉर फ्लाइट और वो बहुत ही ट्रिम्बल कर रहा है कांप रहा है शेक कर रहा है डर के मारे और जब उसको उड़ना है तब फर्स्ट बिलिंग एंड फ्राइटेंड देन ब्रेवर ग्रोन अप अप ही रोज थ्रू द एयर अलोन टिल द बिग काइट लुकिंग डाउन कुट सी द लिटल वन राइजिंग स्टडिली और जब वो उड़ने की पहले उसने कोशिश की थोड़ा ब्रेव बनने की कोशिश की लिटिल काइट ने तब वो डर रहा था कांप रहा था विलिंग मतलब चक्कर खाना डर के मारे वो इधर उधर जा रहा था जो लिटिल काइट था और काफ़ी डर रहा था मगर धीरे धीरे वो आसमान में अकेले ही हवा में उड़ने लगा और जब उसको बिग काइट ने ऊपर से देखा आसमान से की, जो लिटिल काइट है वो भी अब धीरे धीरे स्टिडिली धीरे धीरे ऊपर उठ रहा है ऊपर उड़ रहा है देन हाउ द लिटिल काइट थ्रिल विद प्राइड एज ही sailed विद द बिग काइट साइड बाई साइड वाइल फा बिलो ही कुड सी द ग्राउंड एंड द boys लाइक स्मॉल स्पॉट्स मूविंग round. और जब वो धीरे धीरे ऊपर उठने लगा तो वो थ्रिल्ड हुआ थ्रिल्ड मतलब बहुत ही एक्साइटेड हुआ बहुत ही खुश हुआ बहुत ही हैप्पी हो गया गर्व से प्राइड मतलब गर्व से वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया कि वो अब धीरे धीरे ऊपर जा रहा है और उसके आसपास भी काइड्स जो हैं वो फ्लाई कर रहे हैं वो देख के बहुत खुश हुआ कि वो भी अब धीरे धीरे ऊपर उड़ पा रहा है और अब वो नीचे ग्राउंड में देखता है और जब वो ग्राउंड में देखता है जमीन में तो उसे जो छोटे बच्चे थे वो उसे बिल्कुल ही छोटा छोटा स्पॉट की तरह नजर आता है दे रेस्टेड हाई इन द क्वाइट एयर एंड ओनली द बर्ड्स एंड क्लाउड्स वर देयर ओ हाउ हैप्पी आई एम द लिटिल काइट क्राइड एंड ऑल बिकॉज आई वॉज ब्रेव एंड ट्राइड और तब जो वो बिग काइट है और लिटिल काइट है वो आसमान में एक जगह पे जाके रेस्ट करते हैं बहुत ही ऊपर जाके जहाँ पे सब कुछ बहुत ही शांत है बहुत ही काम है क्वाइट है और वहाँ पे सिर्फ बर्ड्स हैं और क्लाउड्स हैं और वो बहुत खुश होता है और वो बहुत जोर से बोलता है क्लाइट मतलब बहुत जोर से बोलना कि मैं बहुत खुश हूँ और मैं यहाँ पे ऊपर आ पाया हूँ उड़ के क्योंकि मैं ब्रेव था और मैंने कोशिश की थी इसका मतलब यही है हमने लिटिल काइट से इस पोएम में यही सीखा कि हमें ब्रेव बनना चाहिए और हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए क्योंकि जब हम कोशिश करते हैं तभी हमें सफलता मिलती है थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग